अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। कैसे हैं जी आप सब। आज मैं आप सब के लिए लेकर आई हूँ छोटी सी वीडियो। हमारे नेबर्स में शादी थी और हम वहाँ गई, हम सब सिस्टर्स गई और बहुत इंजॉय किया हमने। और वहाँ का खाना भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था, तो मैंने सोचा क्यों ना वीडियो बना के आपके साथ शेयर की जाए। मेरी वीडियो देखें और इन्जॉय करें। अगर पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर कर दें। बच्चों ने भी बहुत ज़्यादा वहाँ पे इंजॉय किया, जैसा कि आप देख रहे हैं कि कितने शौक से बच्चे भी वीडियोस बनवा रहे हैं। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।